আলহামদুলিল্লাহ, সালাতু ওয়া সালাম আলা রাসূলিল্লাহ ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يجزي ولد والدا الا ان يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه। نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی اولاد اپنے والد اور عربی کے لحاظ سے دونوں والدین کا حق ادا نہیں کر سکتی جب تک کہ یہاں تک کہ وہ ان کو غلام پائے اور پھر خرید کر آزاد کر دے۔ مطلب یہ ہے کہ حق ہی ادا نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ غلام کہاں بنیں گے اور پھر ان کو کہاں ہم خریدیں گے اور آزاد کریں گے۔ تو یہ تعبیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیق بالمحال کی فرمائی کہ حق ادا ہو ہی نہیں سکتا ماں باپ کا۔ ماں باپ کا حق اللہ تعالیٰ نے اپنے بعد سب سے بڑا قرار دیا ہے، اللہ کے حق کے بعد سب سے بڑا حق اللہ تعالیٰ کے بعد اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ماں باپ کا حق ہے۔ قرآن شریف میں بھی اللہ تعالیٰ نے کئی جگہ اللہ تعبدوا الا اللہ وبالوالدین احسانا، صرف اللہ کی عبادت کرو اور ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو، اس کو کئی جگہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا اور خاص طور سے ماں کا ذکر فرمایا کہ حملت امہ کرہا ووضعته کرہا، کہ اس کی ماں نے اس کو پیٹ میں اٹھایا مشقت جھیل کر اور اس کو جنم دیا مشقت جھیل کر، اور پھر وحمله وفصاله 30 شهرا، حمل کی مدت اور دودھ پلانے کی مدت کم سے کم 30 مہینے ہیں، اگر کم سے کم پلائے تو 9 مہینے یا 8 مہینے پیٹ میں رکھا اور 2 یا 2.5 سال تک اس کو دودھ پلایا تو ان کا حق بہت ہی زیادہ بتایا گیا ہے۔ یہاں تک فرما دیا کہ رضا رب کی رضا الوالد اور سخط الرب کی سخط الوالد، کہ اللہ تعالیٰ کی رضا والدین کی رضا مندی میں اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی والدین کی ناراضگی میں، یہاں تک ارشاد فرما دیا گیا۔ اس سے بڑا اور کیا حق ہو سکتا ہے؟ ماں باپ نے اتنے لاڈ کے ساتھ اور شفقت کے ساتھ اور پیار کے ساتھ پالا اور انہوں نے تمنا کی ہمارے بڑے ہونے کی، اب اگر ہم خدمت کریں گے بھی تو ہمیں امید رہے گی کہ یہ تو تھوڑے دنوں کے مہمان ہیں۔ تو یہ فرق بتایا بعض بزرگوں نے کہ اگر تم خدمت کرو بھی تو ان کے برابر نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ وہ تمہیں پالتے تھے تو تمہیں بڑا کرنے کی تمنا کرتے، تم ان کی خدمت کر رہے ہو تو تم یہ سمجھ رہے ہو کہ اب تھوڑے دن کے مہمان ہیں۔ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ تو بہت تفصیل کے ساتھ اس کا ذکر فرمایا کہ اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف، کہ اگر تمہارے ماں باپ یا ان میں سے ایک بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں تو ان سے اف بھی نہ کہو اور ان کو چھڑکو نہیں اور نرم بات کہو، بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں تو اف بھی نہ کہو۔ یہ اس لیے فرمایا کہ جوانی میں تو وہ خود اپنے آپ پر اعتماد کرتے ہیں اور آپ کی ضرورت نہیں پڑتی، ان کو خود اپنا کام کرتے ہیں بلکہ اور تمہاری بھی خدمت کر دیتے ہیں، بڑھاپے میں ان کو ضرورت پڑے گی تمہاری، اور بڑھاپے میں ان کا مزاج ایسا چڑچڑا ہو جاتا ہے بسا اوقات
कि आदमी परेशान हो जाता है और फिर कुछ भी कहने लगता है। तो इसीलिए फरमाया कि बुढ़ापे को पहुंच जाए तो ओह भी ना कहो, क्योंकि अब है तुम्हारा इम्तिहान, अब इम्तिहान का वक्त आ गया है, झुंझला जाता है, ओहो आपसे इतनी मरतबा हमने कह दिया ऐसा ना कीजिए, फिर भी वही काम कर रहे हैं। तो ये बहुत ही खतरनाक बात होती है कि माँ बाप को झिड़क देते हैं, वला तकुल वला तनहरहुमा, उनको झिड़को नहीं, उनसे नर्म बात को बहुत प्यार से। किसी बुजुर्ग ने कहा कि जैसे एक खादिम गुलाम अपने तेज मिजाज आका के सामने रहता है, तेज मिजाज आका और गुलाम, वो कैसे रहेगा कि अभी मार देगा, अभी झिड़क देगा, जी हुजूर आया, ऐसे माँ बाप के कहने पर ऐसे लब्बैक कहो, उनके सामने ऐसे हाजिर खिदमत रहो। लेकिन आजकल देखा जाता है कि माँ बाप के ताल्लुक को तोड़ दिया जाता है और वो बार हो जाता है उनकी खिदमत करना। अपने फरमाया अलवालिदु औसतु अबवाबिल जन्ना इन शिक्ता फहफज़ ज़ालिकल बाब औ ज़िहहु, वालदैन ये जन्नत का मेन गेट, जन्नत का बीच का दरवाज़ा है, चाहो तो तुम इस दरवाजे को महफूज रखो और चाहो तो तुम इस दरवाजे को ज़ाया कर दो। हक अदा हो ही नहीं सकता माँ बाप का। एक वाकया है कि एक यमन का एक शख्स काबतुल्ला में अपनी माँ को तवाफ करा रहा था और पीठ पर सवार करा रहा था, सवार करके पीठ पर लाद कर अपनी माँ को तवाफ करा रहा था। अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु एक सहाबी हैं बड़े, वो भी वहीं तशरीफ फरमाते मताफ में, वो भी तवाफ कर रहे होंगे या नमाज वगैरह में मशगूल होंगे। तो वो कहने लगा बहुत उसके साथ, यानी प्यार से वो तवाफ करा रहा था, अना लहा बईरुहल मुदल्लल इन उज़िरत रिकाबुहा लम उज़अर, मैं इसका ऊँट हूँ सिधाया हुआ, दूसरी सवारियाँ बिदकेंगी मैं नहीं बिदकूँगा, मैं बहुत प्यार और शफ़क़त के साथ मेरी माँ को सवारी देता रहूँगा। तो कहने लगा अजज़ैतुहा या अबा अब्दुर्रहमान, अजी मैंने इनका बदला चुका दिया। तो कहला वला बिज़फ़रतिन वाहिदा, नहीं दर्द ज़हन में एक मरतबा जो उन्होंने आह की थी माने उसका भी अभी बदला नहीं चुकाया तुमने। ऐसी तस्वीर कशी की कि दर्द ज़हन में तुम्हें जो उन्होंने जना था तो कितनी मशक्क़त झेली थी, उस एक आह का भी अभी बदला नहीं हुआ है, तो पूरा उनका बदला कहाँ से चुका सकते हो और उनकी खिदमत का बदला तुम कहाँ से चुका सकते हो। तो इसलिए माँ बाप को गनीमत जानना चाहिए और उनके हक़ की फिक्र करना चाहिए। एक शख्स आया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और कहा कि मेरी खिदमत का सबसे ज़्यादा मुस्तहिक कौन है, फरमाया तेरी माँ। फिर पूछा कौन, तेरी माँ, तीन मरतबा आपने फरमाया तेरी माँ, फिर फरमाया तेरा बाप। तो माँ का इसलिए जिक्र किया कि माँ से ज़्यादा डरते नहीं हैं और माँ को कुछ भी बोल देते हैं, बाप का डर रहता है, तो इसलिए माँ को बार बार जिक्र किया और माँ ने ज़्यादा खिदमत भी की है, इसलिए उनका तीन मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र किया। रमज़ान की मुनासिबत से ये भी एक हदीस में आया है कि जिब्रील अमीन ने उसको भी बददुआ दी कि जो रमज़ान मुबारक का महीना गुजार दे और मग़फ़िरत ना हो, और उसको भी बददुआ दी है कि इसके माँ बाप जिंदा हों या एक, और फिर वो उनकी खिदमत करके जन्नत का मुस्तहिक ना बने, और एक तीसरी बद्दुआ कि आपका तज़करा हो और फिर दाऊद ना पड़े। तो इतनी अहम दौलत है ये माँ बाप की दौलत कि उनके ज़रिए से जन्नत हासिल हो सकती है हमें उनको राज़ी करने से, और अगर वो नाराज़ हुए तो फिर अल्लाह तबारक व तआला की नाराज़गी का बाइस ना बन जाए। इसलिए माँ बाप की खिदमत को अपना फरीज़ा समझना चाहिए और उनको किसी भी हाल में नाराज़ नहीं करना चाहिए, उनके ताल्लुक को निभाना चाहिए। अगर इंतकाल हो गया है तो फरमाया गया उनके लिए दुआएं करें और उनके जो अहले ताल्लुक हैं उनके साथ ताल्लुक़ रखें,
जैसे बाप के दोस्त, माँ की सहेलियाँ, खाला, तो उनके साथ ताल्लुक रखें। तो ये मरने के बाद उनसे दुआएं करना, उनके लिए सदका और खैरात करना, और उनके ताल्लुक वालों के साथ अच्छा सलूक करना, जो उनका हक हाँ बाद में भी जारी रहता है। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। वासिलु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबी व आलिहि। الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجزي ولد والدا إلا أن يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه. नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कोई औलाद अपने वालिद और अरबी के लिहाज से दोनों वालदेन का हक अदा नहीं कर सकती जब तक के, यहाँ तक के वो उनको ग़ुलाम पाए और फिर ख़रीद कर आज़ाद कर दे। मतलब ये है कि हक ही अदा नहीं हो सकता, क्योंकि वो ग़ुलाम कहाँ बनेंगे और फिर उनको कहाँ हम ख़रीदेंगे और आज़ाद करेंगे। तो ये ताबीर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालिक बिल मुहाल की फरमाई कि हक अदा हो ही नहीं सकता माँ बाप का। माँ बाप का हक अल्लाह ताला ने अपने बाद सबसे बड़ा करार दिया है। अल्लाह के हक के बाद सबसे बड़ा हक अल्लाह ताला के बाद और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद माँ बाप का हक है। कुरान शरीफ में भी अल्लाह ताला ने कई जगह अल्लाह ताबुदु इल्लल्लाह व बिल वालिदैनि एहसाना, कि सिर्फ अल्लाह की इबादत करो और माँ बाप के साथ हसन सलूक करो, इसको कई जगह अल्लाह ताला ने बयान फरमाया और ख़ास तौर से माँ का जिक्र फरमाया कि हमलत हो उम्मुहु कुरहम व वदअतहु कुरहा, कि उसकी माँ ने उसको पेट में उठाया मशक्क़त झेलकर और उसको जन्म दिया मशक्क़त झेलकर, और फिर وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ ثَلَاثُونَ شَهْرًا, हमल की मुद्दत और दूध पिलाने की मुद्दत कम से कम 30 महीने हैं। अगर कम से कम पिलाए तो 9 महीने या 8 महीने पेट में रखा और 2 या 2.5 साल तक उसको दूध पिलाया, तो उनका हक बहुत ही ज़्यादा बताया गया है। यहाँ तक फरमा दिया कि रिज़ा रब्ब की रिज़ल वालिद व सख़त रब्ब की सख़त वालिद, कि अल्लाह ताला की रज़ा वालदेन की रज़ामंदी में और अल्लाह ताला की नाराज़गी वालदेन की नाराज़गी में, यहाँ तक इरशाद फरमा दिया गया। इससे बड़ा और क्या हक हो सकता है? माँ बाप ने इतने लाड के साथ और शफ़क़त के साथ और प्यार के साथ पाला और उन्होंने तमन्ना की हमारे बड़े होने की, अब अगर हम खिदमत करेंगे भी तो हमें उम्मीद रहेगी कि ये तो थोड़े दिनों के मेहमान हैं। तो ये फ़र्क बताया बाल बुज़ुर्गों ने कि अगर तुम खिदमत करो भी तो उनके बराबर नहीं हो सकती, इसलिए कि वो तुम्हें पालते थे तो तुम्हें बड़ा करने की तमन्ना करते, तुम उनकी खिदमत कर रहे हो तो तुम ये समझ रहे हो कि अब थोड़े दिन के मेहमान हैं। कुरान शरीफ में अल्लाह ताला ने एक जगह तो बहुत तफसील के साथ इसका जिक्र फरमाया कि इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ़, कि अगर
तुम्हारे माँ बाप या उनमें से एक बुढ़ापे की उम्र को पहुंच जाए तो उनसे उफ भी ना कहो और उनको छिड़को नहीं और नर्म बात कहो। बुढ़ापे की उम्र को पहुंच जाए तो उफ भी ना कहो, ये इसलिए फरमाया कि जवानी में तो वो खुद अपने आप पर एतमाद करते हैं और आपकी ज़रूरत नहीं पड़ती उनको, खुद अपना काम करते हैं बल्कि और तुम्हारी भी खिदमत कर देते हैं। बुढ़ापे में उनको ज़रूरत पड़ेगी तुम्हारी और बुढ़ापे में उनका मिजाज ऐसा चिड़चिड़ा हो जाता है बसा अवकात कि आदमी परेशान हो जाता है और फिर कुछ भी कहने लगता है। तो उसी लिए फरमाया कि बुढ़ापे को पहुँच जाए तो उह भी ना कहो, क्योंकि अब है तुम्हारा इम्तिहान, अब इम्तिहान का वक्त आ गया है, झुंझला जाता है। ओहो, आपसे इतनी मरतबा हमने कह दिया ऐसा ना कीजिए, फिर भी वही काम कर रहे हैं। तो ये बहुत ही खतरनाक बात होती है कि माँ बाप को झिड़क देते हैं। वला तकुल वला तनहरहुमा, उनको झिड़को नहीं, उनसे नर्म बात को बहुत प्यार से। किसी बुजुर्ग ने कहा कि जैसे एक खादिम गुलाम अपने तेज मिजाज आका के सामने रहता है, तेज मिजाज आका और गुलाम, वो कैसे रहेगा कि अभी मार देगा, अभी झिड़क देगा, जी हुजूर आया। ऐसे माँ बाप के कहने पर ऐसे लब्बैक कहो, उनके सामने ऐसे हाजिर खिदमत रहो। लेकिन आजकल देखा जाता है कि माँ बाप के ताल्लुक को तोड़ दिया जाता है और वो बार हो जाता है उनकी खिदमत करना। अपने फरमाया الوالد اوسط ابواب الجنه ان شئت فاحفظ ذلك الباب او اضعه। والدین ये जन्नत का मेन गेट, जन्नत का बीच का दरवाज़ा है, चाहो तो तुम इस दरवाजे को महफूज रखो और चाहो तो तुम इस दरवाजे को ज़ाया कर दो। हक अदा हो ही नहीं सकता माँ बाप का। एक वाकया है कि एक यमन का एक शख्स काबतुल्ला में अपनी माँ को तवाफ करा रहा था और पीठ पर सवार करा रहा था, सवार करके पीठ पर लाद कर अपनी माँ को तवाफ करा रहा था। अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु एक सहाबी हैं बड़े, वो भी वहीं तशरीफ फरमाते मताफ में, वो भी तवाफ कर रहे होंगे या नमाज वगैरह में मशगूल होंगे। तो वो कहने लगा बहुत उसके साथ, यानी प्यार से वो तवाफ करा रहा था। अना लहा बईरुहल मुदल्लल इन उज़िरत रिकाबुहा लम उज़अर, मैं इसका ऊँट हूँ सिधाया हुआ, दूसरी सवारियाँ बिदकेंगी मैं नहीं बिदकूँगा, मैं बहुत प्यार और शफ़क़त के साथ मेरी माँ को सवारी देता रहूँगा। तो कहने लगा अजज़ैतुहा या अबा अब्दुर्रहमान, अजी मैंने इनका बदला चुका दिया। तो कहला वाला भी ज़फ़रत वाहिदा, नहीं, दर्द ज़हन में एक मरतबा जो उन्होंने आह की थी माने उसका भी अभी बदला नहीं चुकाया तुम। ऐसी तस्वीर कशी की कि दर्द ज़हन में तुम्हें जो उन्होंने जना था तो कितनी मशक्क़त झेली थी, उस एक आह का भी अभी बदला नहीं हुआ है। तो पूरा उनका बदला कहाँ से चुका सकते हो और उनकी खिदमत का बदला तुम कहाँ से चुका सकते हो। तो इसलिए माँ बाप को गनीमत जानना चाहिए और उनके हक़ की फिक्र करना चाहिए। एक शख्स आया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और कहा कि मेरी खिदमत का सबसे ज़्यादा मुस्तहिक कौन है? फरमाया तेरी माँ। फिर पूछा कौन? तेरी माँ। तीन मरतबा आपने फरमाया तेरी माँ, फिर फरमाया तेरा बाप। तो माँ का इसलिए जिक्र किया कि माँ से ज़्यादा डरते नहीं हैं और माँ को कुछ भी बोल देते हैं, बाप का डर रहता है। तो इसलिए माँ को बार बार जिक्र किया और माँ ने ज़्यादा खिदमत भी की है, इसलिए उनका तीन मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र किया। रमज़ान की मुनासिबत से ये भी एक हदीस में आया है कि जिब्रील अमीन ने उसको भी बददुआ दी कि जो रमज़ान मुबारक का महीना गुजार दे और मगफिरत ना हो, और उसको भी बददुआ दी है कि इसके माँ बाप जिंदा हों या एक, और फिर वो उनकी खिदमत करके जन्नत का मुस्तहिक ना बने।
और एक तीसरी बद्दुआ कि आपका तज़करा हो और फिर दाऊद ना पढ़े। तो इतनी अहम दौलत है ये माँ बाप की दौलत कि उनके ज़रिए से जन्नत हासिल हो सकती है हमें उनको राज़ी करने से, और अगर वो नाराज़ हुए तो फिर अल्लाह तबारक व तआला की नाराज़गी का बाइस ना बन जाए। इसलिए माँ बाप की खिदमत को अपना फरीज़ा समझना चाहिए और उनको किसी भी हाल में नाराज़ नहीं करना चाहिए, उनके ताल्लुक को निभाना चाहिए। अगर इंतकाल हो गया है तो फरमाया गया उनके लिए दुआएं करें और उनके जो अहले ताल्लुक हैं उनके साथ ताल्लुक़ रखें, जैसे बाप के दोस्त, माँ की सहेलियाँ, खाला, तो उनके साथ ताल्लुक़ रखें। तो ये मरने के बाद उनसे दुआएं करना, उनके लिए सदका और खैरात करना और उनके ताल्लुक वालों के साथ अच्छा सलूक करना, जो उनका हक बाद में भी जारी रहता है। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबी व अला आलिहि व सहाबा। Thank you.